खांसी कितने प्रकार की होती है? 1 बलगम की खांसी छाती से आने वाली खांसी अक्सर अत्यधिक बलगम के कारण होती है। 2 सूखी गुदगुदी खांसी 3 ब्रोंकाइटिस 4 वायरल खांसी 5 काली खांसी। खांसी वेट कॉफ अत्यधिक बलगम के कारण होती है। इस प्रकार की खांसी को उत्पादक खांसी के रूप में जाना जाता है क्योंकि खांसी की क्रिया छाती में बलगम से छुटकारा दिलाती है। 2 सूखी गुदगुदी खांसी सूखी खांसी इस प्रकार की खांसी तब होती है जब गले में पर्याप्त बलगम नहीं बनता है, जिसके परिणाम स्वरूप गले में जलन होती है। 3 ब्रोंकाइटिस इस प्रकार की खांसी में पीले भूरे रंग का कफ पैदा होता है और आमतौर पर इसके साथ सर्दी जैसे लक्षण जैसे भरी हुई नाक, सिर दर्द और थकान होती है। वायरल के बाद खांसी गले की सूजन के कारण ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण के बाद वायरल खांसी एक सामान्य लक्षण है। 5 काली खांसी अक्सर पास्ट इन्फेक्शन के रूप में माना जाता है। खांसी ठीक करने के घरेलू उपाय। नंबर 1 हल्दी वाले दूध एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इसके अलावा हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मददगार होते हैं। तो खांसी की दवा के तौर पर आप हल्दी वाले दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 2 गुड़ का सेवन काफी फायदेमंद होता है क्योंकि की तासीर गर्म होती है और इसके दोहरे फायदे हैं क्योंकि यह कफ को कम करने में मदद करता है। नंबर 3 गर्म पानी यह गले में जमे कफ को कम करने में मदद करेगा। नंबर 4 गर्म पानी और नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उससे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हो गले के दर्द से राहत मिलेगी। नंबर 5 अदरक का जूस पिएं। इसमें शहद मिलाकर आप इसका और ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। नंबर 6 आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू का जूस डालें। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार लें। यह घरेलू नुस्खा खांसी की रामबाण दवा साबित हो सकता है। नंबर 7 अदरक और नमक अगर दोनों को एक साथ खाया जाए तो यह और भी फायदेमंद साबित होंगी। आपको करना बस यह है कि अदरक के टुकड़ों पर नमक लगाकर खाना है। नंबर 8 अनार का रस इसमें जरा सा पिपली पाउडर और अदरक भी डालना होगा। नंबर 9 काली मिर्च देसी घी खांसी के साथ अक्सर बलगम भी हो जाती है। यह बेचैनी और दर्द पैदा करती है। आप काली मिर्च को देसी घी में मिलकर ले सकते हैं, राहत महसूस होगी। नंबर 10 लहसुन भी खांसी से राहत दिलाने में कारगर है। इसके लिए आपको लहसुन को घी में भूनकर गर्मागर्म खाना होगा। नंबर 11 अदरक और तुलसी तुलसी और अदरक खाने से कफ कम होता है। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते। सर्दियों के लिए यह एक बेहतर ऑप्शन होते हैं। नंबर 12 अदरक और लहसुन खाने से गले में जमा कफ आसानी से निकल जाता है। साथ ही अदरक को चबाने से गले को काफी आराम मिलता। काली मिर्च के कुछ दानों को अच्छी तरह पीस लें। 2 कप पानी गर्म करें और काली मिर्च का पाउडर उसमें मिक्स कर दें। जब पानी उबलकर 1/4 रह जाए तो इसे छान लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। आपको इसका सुबह शाम दोनों समय सेवन करना चाहिए। काली मिर्च के कुछ दानों को अच्छी तरह पीस लें। 2 कप पानी गर्म करें और काली मिर्च का पाउडर उसमें मिक्स कर दें। जब पानी उबलकर 1/4 रह जाए तो इसे छान लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। आपको इसका सुबह शाम दोनों समय सेवन करना चाहिए। नींबू और शहद 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर भी पी सकते हैं और